नमस्कार दोस्तों। स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे होम्योपैथिक मेडिसिन स्टोडल सिरप के बारे में। दोस्तों, अगर आपको खांसी की शिकायत है, सूखी खांसी है या बलगम वाली खांसी है या सर्दी खांसी है, तो सांस फूलता है, तो आप ये मेडिसिन यूज करें, आपकी बीमारी ठीक हो जाएगी। इसमें से आप एक एक चम्मच दिन में 3 बार ले, आधे कप गुनगुने पानी में डालकर ले। धन्यवाद।